तो गाइस आपकी जान 60 सेकंड में चली जाएगी जहाज से, क्योंकि मैं बता रहा हूँ ये CO2 है। यदि CO2 अलार्म बजा तो आपको रन आउट होना पड़ेगा, यहाँ से भागना पड़ेगा। मैं दिखाता हूँ कहाँ से भागना है। ये इमरजेंसी डोर है, इस इमरजेंसी डोर से भागना पड़ता है और कब भागते हैं आपको ये जानकारी होना चाहिए कि CO2 अलार्म कितना बार बजता है तो हमें पता चलता है कि CO2 अलार्म है। ये कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके बताएं। तो ऐसे वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें और फॉलो करना ना भूलें।